और ये खाना इनका 2 भागों में बांट दिया। ये डिम्पी का खाना, ले बटो आजा, ये खा लो, आ जाओ, खा लो खा लो खा लो। अभी तो जल्दी आ गई, कभी कभी जल्दी आती है, कभी लेट आती है। फिर ये देखो, ये खा रहे हैं डिम्पी पुंटू एक साथ। ये देखो, ये खा रहे हैं डिम्पी पुंटू। डिम्पी तो फटाफट खा लेती है खाना, पुंटू आस्ते आस्ते खाती है। जब डिम्पी खा लेगी तो फिर वो करती है वो।